हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू आवर चैनल नूर खान ऑफिशियल। और आज मैं आ गया हूँ आप में से कुछ लोगों के कमेंट का जवाब देने के लिए। आप में से कुछ भाइयों का ये कमेंट है कि अफ्रीकन ग्रे पैरट बिल्कुल फालतू पैरट है, एकदम से टॉकिंग नहीं कर सकता, आप जितना भी ट्रेन कर लो आपका कोई काम नहीं आने वाला। उन्हीं सारे क्वेश्चन का जवाब देने आ गया हूँ विथ प्रूफ। आज मेरे पास कुछ वीडियो क्लिप है जो मैं आप सबको दिखाने वाला हूँ और आप सब खुद ही समझ जाएंगे ये बात कि अफ्रीकन ग्रे पैरट कितना अच्छे तरीके से टॉकिंग कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से उसको ट्रेन कर रहे हैं। चलिए देखते हैं। Would you like to introduce yourself? Are you famous? Alright, how about some animal sounds? Can you do a red wolf? How about an owl? Great, yaar. The pretty songbirds? Amazing. How about a rooster? Wow. Can you do a horse? Horse का भी आवाज निकालिए। Can you fall down? Wow. Did that hurt? Can you do a cat? Really mind blowing. How about a dog? Can you bark? Fly on the spaceship? And shoot the lasers? Can you do water? How about a knock at the door? Can you help me start the car? Einstein, can you help me call the dogs? बहुत कुछ आवाज निकाल लेते हैं। Good. What are you saying? It's time to go. कॉपी करेंगे। गाइस, आप सबने देख ही लिया कि अफ्रीकन ग्रे पैरट कितना अच्छे तरीके से टॉकिंग कर सकता है। एक्चुअल में कोई भी टॉकिंग पैरट तभी प्रॉपरली टॉकिंग कर पाता है जब आप उस पैरट को अच्छी तरीके से ट्रेनिंग करें। आई होप इस टॉपिक में आप सबको और कोई डाउट नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो पे लाइक लाजमी कर दीजिएगा और अगला वीडियो किस टॉकिंग पैरट के ऊपर चाहते हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे न्यू एक टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।